हाय दोस्तों, कैसे हो। गरुड़ मोटर्स में आप लोग का स्वागत है। VW है, वेंटो पेट्रोल इंजन। मिस फायर कर रही है गाड़ी। चेक लाइट भी आ रहा है और गाड़ी मिसिंग कर रही है, दब रही है। सब पंगा है। जैसे कि देख सकते हो, इंजन मिस कर रहा है। जैसे कि देख सकते हैं, दोनों में सप्लाई बराबर आ रहा है। इसका इंजेक्टर का प्रॉब्लम है, इंजेक्टर रिप्लेस करना पड़ेगा। दोनों में सेम सप्लाई आ रहा है। दूसरे में भी चेक कर लिए कंफ्यूजन दूर करने के लिए। सप्लाई आ रहा ना बराबर दोनों में। हटा दो। इंजेक्टर तेरा बराबर से साफ करवा के एक बार सर्विस करवा के देख ले। हाँ वही तो बोला, वही तो एक बार इंजेक्टर सर्विस करके देख ले। और क्या जाम भी हो जाता है, इंजेक्टर जाम होने से भी प्रॉब्लम होता है, क्योंकि सप्लाई तो आ रहा है एकदम परफेक्ट। अगर वो ख़राब रहेगा तो रिप्लेस या तो एक बार सर्विस करके देख ले। मुश्किल तो बोला सर्विसिंग करने के, उसको बात किया मैंने। ओके, एक बार साफ करता हूँ। सर्विस करो, प्रॉब्लम सॉल्व। फल छोड़ो। एक इंजेक्टर जाम है, देख रहा है। सब पे तेरे को फ्यूल दिख रहा है ना, इस पे नहीं दिख रहा फ्यूल। दिख रहा है इस पे, गीला गीला फ्यूल दिख रहा है ना इस पे। हाँ, एकदम सूखा है। ये एक इंजेक्टर जाम है अपना। जैसे कि देख सकते हो, सब पे फ्यूल दिख रहा है। देखो, इस पे भी दिखेगा, इस पे भी दिखेगा, बट ये अपना एकदम ड्राई है, बिल्कुल वर्किंग नहीं कर रहा। कल उसको भी या तो इंजेक्टर एक बार सर्विस करके देख लेंगे, क्लीन करके। क्लीन हो गया तो ओके, नहीं तो इसको रिप्लेस कर देंगे। मिसिंग प्लग से भी होता है, कॉइल से भी होता है, इंजेक्टर से भी होता है, वायरिंग से भी होता है, ECM से भी होता है, कभी कभी वाल से भी होता है। लेकिन पहला इंजेक्टर और प्लग और कॉइल और वायरिंग ही चेक होता है। तो अभी इसका इंजेक्टर ख़राब निकला है, ये डालेंगे तो 100% श्योर गाड़ी का मिसिंग बंद हो जाएगा। इंजेक्टर सर्विस कर लिए, अभी इसको फिटिंग करता हूँ। एक इंजेक्टर इसका जाम था, इसको चारों सर्विस करवा दिया है। अब इसको फिटिंग करते। स्कूल में पहले दो स्क्रू है इसमें, कॉमन ड्रिल में।
सही हो गया तो अच्छी बात है। पकड़ लो छोटे। पहले लगा ना उसको। वो तो लग गया, पाइप भी लग गया, चालू कर सकते हैं। हाँ पहले चलते हैं। बैटरी वाइट लगा पेट्रोल पाइप पटा। थोड़ा सा पाइप पटा जिला का। स्टील पकड़ लेके आ छोटू। मारो। जैसे कि देख सकते हैं मिसिंग बंद हो गया, एकदम परफेक्ट हो गया, जरा सा भी मिसिंग नहीं है। एक्सीलेटर छोड़। जैसे कि देख सकते हैं मिसिंग पूरा टोटल बंद हो गया, एकदम कंप्लीट हो गया, परफेक्ट हो गया। इसका इंजेक्टर का प्रॉब्लम था, एक इंजेक्टर जाम था। एक्सीलेटर दे। ट्यूब है ये गाड़ी हिल कर। जैसे कि देख सकते हैं चेक लाइट वगैरह चला गया। इसको एक बार स्कैन करके देख लेता हूँ, तो सिस्टम कंप्यूटर से भी हटा देता हूँ एरर। चेचिस नंबर डालना पड़ेगा इसमें। चेचिस नंबर का फोटो खींच के ला। कौन से कोड है? जैसे कि देख सकते हो नो DTC आ गया, इधर एकदम परफेक्ट हो गया, मिसिंग वगैरह सब बंद हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं, एकदम ओके है।